वो कहते हैं ना, बैंग ऑन रेसिपी। तो आज बैंग बैंग चिकन बनाकर अपनी इफ्तियारी को चटपटा बना दें। चिकन क्यूब्स, सॉल्ट, ब्लैक पेपर पाउडर, चॉप्ड गार्लिक, रेड चिली पाउडर, कॉर्न फ्लावर, मिल्क, विनेगर मिक्स करेंगे। चिकन क्यूब्स को हॉट ऑयल में डीप फ्राई करेंगे। अब है बारी सॉस बनाने की। एक बोल में मायोनेज, सिरचर सॉस, सॉल्ट, रेड चिली फ्लेक, विनेगर, शुगर, चॉप्ड ग्रीन अनियन अच्छे से मिक्स करें। फ्राइड चिकन क्यूब्स टॉस करें। गार्निश कर सकते हैं आप फाइनली चॉप्ड ग्रीन अनियंस या सेसमे सीड्स। तो एंजॉय करें बैंग बैंग चिकन।